तो नमस्कार जी। आज मैं आपको 3 स्टेप प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड के द्वारा हेलो एवरीवन। आज के वीडियो में मैं आपको 3 स्टेप प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड में जो प्रॉब्लम ले रहा हूँ वो हाइड्रोलिक यूनिट एबनॉर्मल या एक्सेसिव नॉइस, तो इस पे आज हम चर्चा करेंगे। तो लीजिए हम अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड स्टार्ट करते हैं। तो स्टेप 1 में राइट डाउन प्रॉब्लम। तो प्रॉब्लम है हमारी हाइड्रोलिक यूनिट एबनॉर्मल या एक्सेसिव नॉइस। यदि ये सब है तो हमें क्या करना है। थिंकिंग के बारे में तो मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि सबसे पहले हमें उन चीज़ों पे विचार करना होगा जो कंट्रीब्यूटर हैं। जैसे मान लीजिए कनेक्शन है, यदि लॉन्ग बैंड लगा रखा है, पाइपलाइन काफ़ी लंबी है तो प्रॉब्लम हो सकती है। हमें शार्प बैंड लगाना चाहिए और कनेक्शन जितने कम से कम हो वो करना चाहिए। एम्प्लॉय प्रॉपर साइजिंग एंड रिप्लेस लार्ज पंप विथ सेवरल स्मॉल वंस। यदि बड़ा साइज का पंप लगा है तब भी साउंड आ सकता है। और इंक्रीज नेट पॉजिटिव सक्शन हेड अवेलेबल अबाउ नेट सक्शन पॉजिटिव हेड रिक्वायर्ड टू अवॉइड कैविटेशन। यदि कैविटेशन वगैरह ज़्यादा हो रहा है तो उसको भी कम करना पड़ेगा। जो हमको पंप में जो रिक्वायर्ड हेड प्रेशर की हमको जो ज़रूरत है वो अवेलेबल उससे ज़्यादा होना चाहिए। अवेलेबल हमको ज़्यादा होगा तो ऐसी दिक्कत नहीं आएगी। माउंट द पावर यूनिट ऑन ए रिबाउंड सरफेस टू रिड्यूस वाइब्रेशन एंड नॉइस। वाइब्रेशन पंप और मोटर का वाइब्रेशन कम करने के लिए भी हमको सरफेस सही रखना पड़ेगा और एंटी वाइब्रेशन पैड या इस तरह की चीज़ों पे उसको लगाना ज़रूरी है। कनेक्ट मेटल ट्यूब यूजिंग स्मॉल होस टू अवॉइड रेडिएटिंग नॉइज़। जैसे ट्यूब लगी हुई है, रिजिड ट्यूब लगी हुई है, मेटल की ट्यूब लगी हुई है, ये ज़्यादा लंबी हो रही है तो बीच में एक छोटा टुकड़ा रबर होस का भी लगा देंगे। उससे क्या होगा कि नॉइज़ आना कम हो जाएगी, या नॉइज़ को वो इनलार्ज नहीं करेगा, बढ़ाएगा नहीं, कम से कम बराबर मेंटेन करेगा या कम करेगा। कनेक्शन सही करना। प्रॉपरली इंस्टॉल एंड मेंटेन द सक्शन स्टेनर एट द इनलेट ऑफ द पंप। जो इनलेट में स्टेनर लगा हुआ है, फिल्टर लगा हुआ है, वो प्रॉपर तरीके से मेंटेन होना चाहिए, बराबर उसकी क्लीनिंग वगैरह होना चाहिए। ऐसा है। टू रिड्यूस मोर देन 50% ऑफ द पंप रिपेयर एंड रिप्लेसमेंट। पंप का है वो टाइम टू टाइम रिपेयर होना चाहिए और रिप्लेसमेंट उसका होना चाहिए यदि ख़राब हो गया है तो। यहाँ ध्यान बस इतने देना है कि हाइड्रोलिक सिस्टम में शोर को वर्गीकृत किया गया है, जैसे एयर बोर्न नॉइज़, फ्लूइड बर्न वॉइस और स्ट्रक्चर बर्न वॉइस। यदि हवा उसमें अंदर एंटर कर गई उसके कारण यदि शोर हो रहा है तो उस पर काम करेंगे। यदि फ्लूइड जो है उसके वजह कारण आ रहा है तो उस पर काम करेंगे। या कुछ उसमें वाइब्रेशन हो रहा है सिस्टम में, कोई और प्रॉब्लम आ रहा है तो उसके ऊपर काम करेंगे। ज़्यादातर ये 3 फैक्टर ही ज़्यादा होते हैं, एयर बर्न नॉइज़, फ्लूइड बर्न नॉइज़, स्ट्रक्चर बर्न नॉइज़। इसमें पंप वगैरह डैमेज हो सकता है और भी उसका जो स्ट्रक्चर में क्या प्रॉब्लम है वो हमको देखना पड़ेगा। आम तौर पे क्या होता है, सिस्टम में हवा होती है, एयर इन द सिस्टम, इनकरेक्ट पंप साइज मान लीजिए लगा दिया तो दिक्कत है। एक्सेसिव बेयरिंग का घिस जाना, एक्सेसिव बियर ऑफ बेयरिंग। क्लॉक सिस्टम में कहीं जाम वाम कुछ नहीं होना चाहिए। इनकरेक्ट स्पीड सेटिंग नहीं होनी चाहिए। स्पीड सेटिंग है यदि वो गलत है तो भी दिक्कत है। लैक ऑफ NPSHA और इनकरेक्ट इंस्टॉल कॉजिंग लैक ऑफ NPSA।
तो ये भी अपने को देखना है। आइए तो अब हम चलते हैं स्टेप 1 के अगले पार्ट में, स्टडी में आप जिस मशीन में आप काम करने जा रहे हैं उस मशीन का एक बार मैनुअल देख लीजिए, मैन्युफैक्चरर ने क्या इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है। उसके बाद अगला पार्ट आता है कंसल्ट। तो यदि आपके यहाँ कोई हाइड्रोलिक स्पेशलिस्ट है तो आप उससे ही बातचीत कर सकते हैं, या प्रॉब्लम पहले आप देख लीजिए अपने लेवल पे हो रही है तो कर लीजिए, स्टडी कर लीजिए, थिंक कर लीजिए। उसके बाद भी नहीं होता तो आप कंसल्ट भी कर सकते हैं। तो आइए अब हम आते हैं स्टेप नंबर 2 में। तो यहाँ स्टेप नंबर 2 में मैंने लिस्ट ऑफ सॉल्यूशन, स्टेप नंबर 2, नंबर 1 है कैविटेशन। कैविटेशन मतलब रिप्लेस डर्ट स्टेनर और फिल्टर ऑफ सिस्टम लाइन, क्लीन ऑल क्लॉक्स इनलेट लाइन, क्लीनिंग ऑफ रिजर्वायर ब्रीदर वेंट, चेंज और एडजस्ट टू सेट प्रॉपर पंप ड्राइव मोटर स्पीड। ये हमारा कैविटेशन में आएगा। उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है एयर इन फ्लूड। यदि फ्लूड में एयर है तो भी प्रॉब्लम होगा, तो टाइटन ऑल द लीकेज इनलेट लाइन कनेक्शन, जो इनलेट लाइन में जितने भी कनेक्शन हैं उनको बंद करें। मेंटेन द रिजर्वायर टू प्रॉपर लेवल, जो रिजर्वायर है वो प्रॉपर लेवल में भर के रखना है। ब्लीड द एयर फ्रॉम हाइड्रोलिक सिस्टम, हाइड्रोलिक सिस्टम में यदि कोई एयर है तो उसको निकाल दें। इफ़ पंप सॉल्ट सील इज लीकिंग तो रिप्लेस, यदि पंप हाइड्रोलिक पंप है उसका ऑयल सील यदि लीक कर रहा है तो वो चेंज करना है। तीसरा हमारा आता है कपलिंग। तो इफ़ फिटिंग ऑफ कपलिंग लूज तो टाइट कर देना है, प्रॉपर अलाइनमेंट सेट कर देना है। चेक द कंडीशन ऑफ सील्स बेरिंग एंड फास्टनर, तो जो भी सील्स वगैरह लगी हुई हैं, बेरिंग है और फास्टनर है, उनको एक बार चेक करना कहीं वो तो गड़बड़ नहीं कर रहा है। यदि कोई ख़राब है तो रिप्लेस या रिपेयर की ज़रूरत है तो रिपेयर कर दें। चौथा हमारा पॉइंट आ रहा है पंप वर्न और डैमेज। तो यदि पंप हमारा ख़राब हो गया तो भी नॉइज़ आ सकता है। तो इस तरह से मैं अभी 4 ही प्रॉब्लम लिया हूँ, आगे और भी इसमें प्रॉब्लम हो सकती है। आप लिस्ट ऑफ सॉल्यूशन और बढ़ा सकते हैं। तो थर्ड स्टेप हमारी आएगी सिलेक्शन फेवरेट सॉल्यूशन फ्रॉम स्टेप नंबर 2 एंड स्टार्ट द वर्क। तो हम क्या करेंगे, 1 बाई 1 इनमें से जो हमको फेवरेट लगेगा कि हमको किस में सबसे पहले आसानी हो रही है, हमारी जो अभी प्रेजेंट कंडीशन उसमें कौन सा पॉइंट हमको ज़्यादा सूट होगा उसको हम पहले अटेंड करेंगे। करना तो हमको सब है, जब तक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा तब तक 1 बाई 1 एक एक करके हम सारे अटेंड करेंगे। तो प्रॉब्लम ठीक होने तक हमको एक एक करके सभी अटेंड करना है। मुझे उम्मीद है आपको मेरे वीडियो पसंद आएगा। आप मेरे वीडियो को और चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच।